तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक। आप देख रहे हैं आपका प्यारा यूट्यूब चैनल एसके डीजे तूफान। ये अपनी खड़ी है मिनी टाटा एसके डीजे तूफान। और इसके ऊपर अभी सावन के लिए वर्क चल रहा है। हमारा चौथा सोमवार जो मुरादाबाद से ब्रजघाट के लिए बुक हुआ है, उसके लिए 6 बेस रेडी हो रही हैं, जो कि 4 बेस गाड़ी के अंदर हैं और 2 बेस ये रखी हैं। अभी 6 बेस लगा के गाड़ी की साइड में 2 बेस लगा के 6 बेस की साउंड टेस्टिंग करेंगे हम। बने रही वीडियो में, साउंड टेस्टिंग हम आपको दिखा देंगे। तब तक के लिए बने रही वीडियो। हम दोस्तों बेस हम लगाने लग रहे हैं, हमारे भाई लग रहे हैं बेस उठाने में। हेलो भाई, तो गाइस हम बेस लगा रहे हैं। हेलो भाई। दूसरी बेस भी तो फाइनली दोस्तों बेसें रख चुकी हैं। अब थोड़ी बहुत देर में वायरिंग वगैरह करके इनकी साउंड टेस्टिंग आपको देखने के लिए। तो लैपटॉप वगैरह चालू हो चुका है। अब जनरेटर स्टार्ट करते हैं। तो फाइनली दोस्तों जनरेटर वगैरह जो शहर में रहने आता है वो उसके बारे में सीखता है। आज करने आता है वो शहर को अपने बारे में सिखाता है। If you think you are bad, I'm your dad. DJ Oppo. Sound check. Checking highs. Highs test completed. Checking mid. YouTuber तुषार सैनी असली छोटा आरके तूफान फ्रॉम हसनपुर अमरोहा। Checking base. डीजे दीपांशु सैनी। ये अभी बाप पे नहीं रुकेगा, ये झूला झूलो, बाप को ना भूलो। पिंटू सैनी की पहचान आरके डीजे तूफान, बाप को ना भूलो। खाल खींच रहे